राम राम सभी बच्चों को, सभी भगिनी और बंधुओं को। आज हम एक दूसरा प्रकार का कुछ रचनात्मक कार्य करेंगे। उसके लिए कागज़ का उपयोग करके पेपर से कुछ बनाएंगे, रचनात्मक क्रिएटिव चीज़ें, और उसके द्वारा अपने बच्चों को प्रेरित करके उनको मोबाइल गेम्स और टीवी इनके चक्रव्यूह से बाहर निकालने की कोशिश करेंगे। तो मेरा पुत्र है, आज बनाएगा सेल बोट। देखो, उसने पहले बना के भी रखी हुई है। वो बहुत सुंदर बनाने की कोशिश, आपको बहुत ही सरलतम विधि, इससे सरल विधि कोई नहीं हो सकती। आप एक बार में ही वीडियो को रिप्ले करके आप बना सकते हैं। तो बनाते हैं सेल बोट। जैसे आपने नहीं देखी हो तो उससे पहली वीडियो में हमने स्टीम बोट बनाई थी, भाप नाव, जिसमें 2 चिमनियाँ हैं, स्टीम जिससे निकलेगी। तो वो भी बहुत सरल विधि है, आप 2 मिनट में बना सकते हैं, वो भी आप देख लें। और वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं, और आप उसको से अपने अपने आप को लाभान्वित भी कर सकते हैं। अपने आप को चक्रव्यूह से, जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं उनके चक्रव्यूह से, उपकरणों से निकल सकते हैं। तो इससे सब शुरू करने से पूर्व सभी को देखने के लिए धन्यवाद। अभी हम शुरू करते हैं। देखो, A4 साइज पेपर, एक कागज़ ले लेंगे इस प्रकार से, और सर्वप्रथम उसका एक वर्ग बनाएंगे। वर्ग मीन्स जिसकी चारों तरफ से चारों भुजाएं बराबर हों। उससे बनाने की बहुत सरल विधि है। एक तरफ से एक कोना पकड़ के दूसरी एज के बिल्कुल समांतर ले जाते हैं। तो देखो, इस प्रकार तरह से, और इसे पीछे से उंगली से दबा देंगे, कोना बना देंगे, त्रिकोण की तरह एक जो विकर्ण बनता है, और जो बचा भाग है उसको काट देंगे तो एक स्क्वायर, एक वर्ग बन जाता है। ये भी वर्ग बनाने की कितनी सरलतम विधि है। तो बच्चों, इसी प्रकार सीखते रहो, और आजकल के जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का दुरुपयोग हैं उनसे थोड़े बचो, ताकि रचनात्मक कार्य में लगो, कहीं गेम खेलो, कुछ कूदो भागो, इस प्रकार के अन्य गतिविधियों में, जिससे आपका मानसिक और शारीरिक विकास हो। देखो, ये वर्ग बन चुका है, स्क्वायर इज रेडी नाउ। सो नेक्स्ट, दूसरा, बीच से उसको बिल्कुल बीच से मोड़ लेंगे, और फिर धीरे से हाथ से एक किनारी, एक रेखा जैसी बना देंगे, ताकि वहाँ पे एक निशान बन जाए। ऐसे पकड़ के दोनों को बराबर पकड़ेंगे, ठीक बीच से मोड़ लेंगे, और इस प्रकार से थोड़ा हाथ से वजन दे के दबा देंगे। दूसरी विधि, अब दूसरी तरफ से मोड़ देंगे, ताकि 4 भागों में ऐसा लगे जैसे हमने इसको बिल्कुल बराबर 4 भागों में विभाजित कर लिया। अब थोड़ी कठिन विधि का जो अगला चरण है, कठिन है, पर इतना भी हार्ड नहीं है, लेकिन इतना भी कठिन नहीं है कि आप कर नहीं सकते। बहुत, एक बार रिप्ले करके ही आप कर सकते हैं। देखो, लेकिन ध्यान से देखोगे तो प्रथम बार में ही कर सकते हैं। हाँ, देखो, अब ऐसे पकड़ के ऐसे करना है, थोड़ा ऐसे, थोड़ा चारों तरफ से, जैसे मान लो 4 वो बना लेने पंख जैसे, और एक तरफ से ऐसे बैठा लिया। अगर आपको एक बार में समझ नहीं आए तो रिप्ले करके रोक रोक के आप कर सकते हैं, तो आराम से आप कर पाएंगे। मुझे पूर्ण विश्वास है आप कर पाएंगे, और आपको बहुत आनंद भी आएगा। अब आप इस दोनों तरफ से ऐसे पकड़ के ऐसे निशान बनाने के बाद, और एक तरफ से उसके शीर्ष को उठा के बीच केंद्र तक ले आएंगे। देखो, इस तरह से एक, दूसरी तरफ से दूसरे कौन टाइप का जो बनना है उसको उठा के बीच शीर्ष तक ले आएंगे। इसी प्रकार से अब इसको थोड़ी हार्ड सी स्टेप है, उसको थोड़ा देख लेंगे, इतनी भी हार्ड नहीं है, लेकिन थोड़ा देख के इन सारी चीज़ें जहाँ जहाँ से हमने डिमार्केशन किया था, जहाँ से थोड़े निशान टाइप से बनाए थे मोड़ मोड़ के, उसी तरह प्रकार से यहाँ से ऐसे करके देखो, ऐसे एक तरफ से तो कर लिया उसने, देखो दूसरी तरफ से करने की कोशिश कर रहा है ऐसे। बहुत अच्छे, बहुत सुंदर लगा। और अब इसको एक तरफ से मोड़ लेंगे। ये समुद्री नाव है, जिसको बहुत सारी दौड़ों में उपयोग किया जाता है, जिसमें पाल लगा रहता है ऊपर,
एक पर्दा जैसा कपड़ा जाजिम, देखो इस तरह मोड़ लेंगे इसको, सेल बोट इसको अंग्रेजी में बोलते हैं। इसके बाद थोड़ा सा ऐसे करके इसको अंदर को ऐसे दबा देंगे, बहुत अच्छे। इसके बाद इसे खड़ा करने के लिए एक तरफ से थोड़ा सा मोड़ देंगे जैसा सेल बोट में होता है, इस तरफ से। और ये आपकी हो गई तैयार सुंदर सेल बोट। आप देख लो। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को मेरी राम राम। बंधु और भगिनियों को शेयर कर सकते हैं आप, लाइक कर सकते हैं। आप स्वतंत्र हैं। जय हिंद, जय भारत।